नदी की जल परी तुम कहाँ हो? जल्दी बाहर आओ। क्या हुआ, मुझे क्यों बुलाया? सबकी 20 पूरी करती हूँ, मेरी भी 20 पूरी करो। 20 पूरी करो। अबे भोसड़ी, कभी असली तालाब के पास जाके ऐसी हरकत मत कर दे। जल परी का तो पता नहीं, और सबसे पहले मेढक तेरी गांड में घुसे टर टर करेगा। क्या है तुम्हारा भी? मेरी माँ का बहुत तबीयत खराब है, मेरे पास उतना पैसा नहीं है कि मैं अपनी माँ का इलाज करा सकूँ। हम धंधा छोड़ के ये सब गंड भरी वीडियो बनाएगा, पैसा क्या गांड में रख के आएगा? मैं तुम्हारी 20 पूरी करूंगी, लेकिन तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। काम करना होगा? अरे जल परी, उसके लाचारी का फायदा तो नहीं उठाने वाले हो। जंगल में मेरी जादू छड़ी भूल गई है, यदि तुम उसे लाओगे तो मैं तुम्हारी 20 पूरी करूंगी। अबे तू तो जल परी है ना, तुझे तो पानी में होना चाहिए। जंगल में क्या करने गई थी? देखी गांड सुन। मैं जंगल से तुम्हारी जादुई छड़ी अभी ढूंढ कर लाता हूँ। अभी लाता हूँ। अबे भाई तेरी गांड में क्या गूगल मैप तो नहीं सेट है? अभी लेकर आ जाएगा।